तो दोस्तों देख सकते हो पूरा ओला का पुर्जा खोल दिए हैं। क्यों खोले हैं भाई? ये शॉक आप देख सकते हो भाई, इसमें का ऑयल पूरा फट के 4 हो गया है। और बैरिंग भी अपन चेंज किए हैं इसका। ये देखो ऐसे जंग लगता है भाई, इसलिए साफ़ सफाई रखना ज़रूरी है। जंग वाला आप गंदगी ना करें, मतलब कीचड़ विचड़ में चला रहे हैं तो साफ सफाई रखें उसको चले। ये देख सकते हो, यहाँ पे अच्छे से देखोगे तो एक नट छर्रा फट के हाथ में आ गया बोलो।